95,000 का एक पीसी बिल्ड है। रिक्वायरमेंट थी कंटेंट क्रिएशन प्लस गेमिंग प्लस इंजीनियरिंग सॉफ्टवेयर, तीन रिक्वायरमेंट को हमको सेटिस्फाई करना था। तो ये रहा एक कंप्लीट पीसी बिल्ड जो 95,000 का है। जो प्रोसेसर है वो इंटेल का कोर i5 14 जेन का प्रोसेसर है 14500, जो 14 कोर और 20 थ्रेड का प्रोसेसर है। और सिस्टम में मदरबोर्ड है वो है MSI का Pro B760MA वाईफाई। ये DDR5 वाला मदरबोर्ड है, इसलिए हमने यहाँ पे ADATA की XPG जो लेंसर मेमोरी है नॉन RGB 16GB वाली वो 2 ली है। और SSD जो है वो S70 ब्लेड ADATA की, अगेन ये सैमसंग के लेवल की SSD है और अच्छे प्राइस पे आती है। और जो ग्राफिक कार्ड है वो है ये गीगाबाइट का ईगल OC 3 फैन वाला ग्राफिक कार्ड RTX 4060 विद 8GB मेमोरी, परफेक्ट फॉर 1080p गेमिंग एज वेल एज 1440p गेमिंग एंड कंटेंट क्रिएशन। पावर सप्लाई सिस्टम में है वो MSI का 650 वोल्ट का 80+ ohms का SMPS, और सारा कंपोनेंट जिसमें लगेगा वो है ये NT Sport का ICE 150TG। ऐसे इंटरेस्टिंग बिल्ड के लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हो, हमारा कांटेक्ट नंबर आपको स्क्रीन के ऊपर दिख जाएगा।